माय यूट्यूब फैमिली, आई एम साद अली खान और आप देख रहे हैं रियल टेक सोल्यूशन। तो रियल टेक सोल्यूशन की जानब से आज आपके लिए एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो भाई सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, आप अगर व्हाट्सएप पे में ऑर्डर प्लेस करते हैं तो आप 10% हर प्रोडक्ट पे डिस्काउंट ले सकते हैं। तो आज का जो हमारे पास प्रोडक्ट है वो है ड्रीम कास्ट लाइट, जिसे हम अमूमन फ्लड लाइट भी कहते हैं। और इसकी जो स्पेशलिटी है ये RGB, मतलब इसमें 16 सॉलिड कलर, बहुत ही क्लास का ये प्रोडक्ट है जो कि आप हमारे वेबसाइट या हमारे स्टोर से भी परचेज कर सकते हैं और 10% डिस्काउंट भी हासिल कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और उसके रिव्यू की तरफ, किस तरह कनेक्ट करेंगे और क्या क्या इसमें फर्दर ऑप्शन है। गाइस हम आ चुके हैं अपने प्रोडक्ट की फर्स्ट लुक की तरफ। तो यहाँ पे इसका व्हाइट कलर का ये बॉक्स है। अगर सबसे पहली चीज जो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ 80% पावर सेविंग, तो 50 वाट में 80% पावर सेविंग एक बहुत ही अच्छी बात है इस प्रोडक्ट के हवाले से। और लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट है। यहाँ पे कुछ इसकी स्पेक्स भी मेंशन हुए हुए हैं, जैसा कि वाटर प्रूफ है ये डिवाइस, उसके साथ ही साथ लो पावर कंजप्शन है, हाई पावर फैक्टर है और इसकी जो लाइफ है बहुत अच्छी है। तो ड्रीम कास्ट लाइट है, ब्लू कलर का मेंशन है, बड़ी अच्छी पैकिंग के अंदर आई है ड्रीम कास्ट लाइट। इसको हम फ्लड लाइट भी कहते हैं, अमूमन हम इसको फ्लड लाइट से जानते हैं। तो करते हैं इसको अनबॉक्स, इसे बॉक्स में देखते हैं क्या कुछ होता है। तो ये आ गई जी हमारी डिवाइस, इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ये हमारी डिवाइस है, बिल्ट इन इसका स्टैंड है, मतलब स्टैंड को आप ऐसे रख के यूटिलाइज कर सकते हैं, हैंगेबल हो जाती है। कहीं पे भी हैंग करना चाहें तो इसके साथ आप नट्स को खुद से स्क्रूज को टाइट कर सकते हैं। तो ये इसकी पावर है। 24 की रिमोट है, जिसमें हमारे पास 16 कलर होंगे, बाकी इसमें मोड्स होते हैं। तो इसको भी पावर दे के देखते हैं। मेरे पास ये स्टार्ट हो चुकी है हमारी डिवाइस और बहुत ही क्लास के इसके इफेक्ट्स आ रहे हैं। तो गाइज ये इसके बैक एंड पे आप इसके शेड्स देख सकते हैं। ये हमारे पास रिमोट है, इसका 24 की रिमोट है। अगर हम यहाँ पे कोई भी बटन प्रेस करते हैं, सपोज मैं यहाँ पे रेड का बटन प्रेस करता हूँ तो ये इसके सेंसर की डायरेक्शन में, ये याद रखिएगा। एक तो रिमोट अगर आपका सही है, किस तरह चेक करेंगे, आप देख रहे हो कैमरे में आपको पर्पल कलर की लाइट नजर आ रही है, वैसे आपको नजर नहीं आएगी, लेकिन कि आपका रिमोट बिल्कुल ठीक है। तो अब देखिए मैं बटन प्रेस कर रहा हूँ लेकिन लाइट का कलर चेंज नहीं हो रहा। उसकी रीजन क्या है कि हमारा सेंसर इस डिवाइस में इंस्टॉल्ड होता है, तो आपने उसके फ्रंट पे करके कलर्स को चेंज करना होता है, तो फिर ये वर्किंग करता है। तो यहाँ पे आपके पास 16 सॉलिड कलर है। ये बहुत ही क्लास की प्रोडक्ट मुझे लगती है। अपने किसी भी तरह की आप किसी भी इवेंट पे इसको यूज कर सकते हैं। रूम के अंदर मोस्टली गार्डन में ये यूज होती है। यहाँ पे अगर आप कलर इफेक्ट देखें तो 16 इफेक्ट्स हमें मिलते हैं। इवन व्हाइट कलर भी आपके पास अवेलेबल है। आप इसे एज अ फ्लैशर या कहीं पे अगर आपको व्हाइट लाइट भी चाहिए आप वहां पे भी यूज कर सकते हैं इसको। तो ब्लू के साथ ओवरऑल 16 कलर अवेलेबल है हमारे पास। तो जो मेरा इसमें इवन आपको इसमें मोड्स भी मिलते हैं। यहाँ पे आपको फ्लैशर और स्ट्रोब और इस तरह के मोड्स मिलते हैं। इसमें मेरा जो अपना फेवरेट मोड है वो है स्ट्रोब, जिसके लिए लाइट 1 by 1 करके कलर्स को चेंज करती है अपने। और अगर आप फ्लैशर देखना चाहते हैं तो फ्लैशर के अंदर भी आपको अवेलेबल है, इस तरह लाइट आपकी फ्लैशर करेगी, सारे कलर्स यहाँ पे आएंगे। तो काफी अच्छा यूनिक प्रोडक्ट है। और एज यूजुअल आप इसको जिस तरह ऑर्डर करने का तरीका आपको पता ही है, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें, 10% का आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। और हमारी वेबसाइट पे भी आप इसे ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वेबसाइट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नंबर आपको मेरा व्हाट्सएप का यहाँ पे मेंशन हो रहा होगा स्क्रीन पे। अच्छी लगी तो आप इसको अपने दोस्तों में शेयर करें, हमारी वीडियो को लाइक किया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस का पता चल सके। और मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, जब तक